तो आज मैं सबसे पहले कॉकटेल को हैंड फीड करा देता हूँ और ये माशाल्लाह से बहुत अब बड़ा हो गया है। इसको फीड कराने के बाद मैं थोड़ा सा इससे खेलता हूँ और फिर मैं आ जाता हूँ टेरिस पर और अपने दोनों लकवे वाले कबूतरों को सहदून का तेल पिला देता हूँ। ये वाली कबूतरी तो खुद खा लेती है लेकिन ये व्हाइट वाला कबूतर नहीं खा पाता है, इसलिए इसको मैं हैंड फीड कराता हूँ। और अपने ब्लैक एंड व्हाइट वाले कबूतर को मैंने बंद किया हुआ है ताकि ये उनके पास ना जाए और इसको लगवा ना लग सके। मेरा मेल डव अब काफी अकेला हो चुका है, इसके लिए मैं बहुत जल्द एक पार्टनर ले आऊंगा। जब से फीमेल डव मरी है तब से ये खाना पीना सही नहीं कर रहा है, ये बहुत कम खाता है और पानी भी बहुत कम पीता है। फिर मैं आ गया नीचे और अपने बाकी वाले बर्ड्स को मैंने दाना पानी कर दिया था। और इसी के साथ आज का मिनी व्लॉग खत्म होता है। मिलते हैं कल के मिनी व्लॉग में, तब तक के लिए डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब। So please, Sarapakara, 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 Sarapakara.